हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं A to Z अल्फ़ाबेट। A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, C फॉर कैट। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये हैं हमारे कलर्स। ब्लैक कलर, ये है ब्लैक कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। येलो कलर, ये है येलो कलर। ब्लू कलर, ये है ब्लू कलर। A for aeroplane. B for banana. C for cat. D for dog. E for elephant. F for fish. G for giraffe. H for horse. I for ice cream. J for jug. K for kite. L for lion. M for mango. N for nest. O for orange. P for papaya. Q for queen. R for rabbit. S for sun. T for tomato. U for umbrella. V for van. W for watch. X for Xmas tree. Y for yak. Z for zebra. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z। किड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय। हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 2D शेप्स। किड्स, ये हैं हमारे 2D शेप्स। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये है ग्रीन कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर। ब्लू कलर, ये है ब्लू कलर। येलो कलर, ये है येलो कलर। ब्राउन कलर, ये है ब्राउन कलर।
लाइट ग्रीन कलर, ये है लाइट ग्रीन कलर। ये है सर्कल, ये है ट्रायंगल, पेंटागन, स्टार, स्क्वायर, सेमी सर्कल। ये है ब्लैक कलर, कौन सा कलर है किड्स? ये है ब्लैक कलर। सर्कल, ट्रायंगल, पेंटागन, स्टार, स्क्वायर, सेमी सर्कल, ग्रीन कलर, सर्कल, रेड कलर, ट्रायंगल, ब्लू कलर, पेंटागन, येलो कलर, स्टार, ब्राउन कलर, स्क्वायर, लाइट ग्रीन कलर, सेमी सर्कल, सर्कल, ट्रायंगल, पेंटागन, स्टार, स्क्वायर, सेमी सर्कल। किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय। रेड कलर, ब्लू कलर, ब्लैक कलर,
sky blue color, green color, yellow color. A for aeroplane, B for banana, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for giraffe, H for hen, I for ice cream, J for jug, K for kite, L for lion, M for mango, N for nest, O for orange, P for papaya, Q for queen, R for rabbit, S for sun, T for tomato, U for umbrella, V for van, W for watch, X for Xmas tree, Y for yak, Z for zebra, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Thanks for watching. Bye. हेलो किड्स, चलिए सबसे पहले कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये है ब्राउन कलर, ये है येलो कलर, ये है ग्रीन कलर, पर्पल कलर, लाइट पिंक कलर, स्काई ब्लू कलर, ग्रीन कलर, ये ऑरेंज कलर, पिंक कलर, ब्लू कलर, ये है रेड कलर। किड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे अल्फ़ाबेट्स और काउंटिंग। A फॉर एरोप्लेन, B फॉर बनाना, C फॉर कैट। 1 2 3 4। चलिए सीखते हैं। ये है A फॉर एरोप्लेन। B फॉर बनाना, B फॉर बनाना। C, ये है C फॉर cat। D for dog, D for dog। ये है E for elephant, E for elephant। ये है F for fish। ये है G for giraffe। ये है H for horse। ये है I for ice cream। J for jug, J for jug। K for kite, K for kite। L for lion,
L for lion. M. M for mango. M for mango. N. N for nest. N for nest. O. O for orange. O for orange. P. P for penguin. P for penguin. Q. Q for queen. Q for queen. R. ये है R. R for rabbit. S. ये है S. S for sun. T. T for tomato. T for tomato. U. U for umbrella. U for umbrella. V. V for van. V for van. W. ये है W. W for watch. X. ये है X. X for Xmas tree. Y. ये है Y. Y for yak. Z. ये है Z. Z for zebra. Kids, ये है 1. 2. नंबर 2. ये है 2. नंबर 3. ये है 3. 4. ये है 4. 5. Kids, ये है 5. 6. ये है 6. 7. ये है 7. 8. ये है 8. 9. Kids, ये है 9. 10. ये है 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. किड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय। हेलो किड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे 1 से लेके 10 तक काउंटिंग। 1, 2, 3, 4। सबसे पहले हम कलर्स के नेम देख लेते हैं। ये है ग्रीन कलर। ग्रीन कलर। ये है येलो कलर। येलो कलर। ये है ब्लू कलर। ब्लू कलर। ये है ब्राउन कलर। ब्राउन कलर। ये है लाइट पिंक कलर। लाइट पिंक कलर। ये है रेड कलर। रेड कलर। वन। ये है 1। नंबर 2। 1 के बाद क्या आता है किड्स? 2। 3। ये है 3। 4। नंबर 4। 5। 4 के बाद क्या आता है किड्स? 5। 6। ये है 6। नंबर 7। 6 के बाद क्या आता है किड्स? 7। ये है 8। नंबर 8। 9।
ये है 9। 10। 9 के बाद क्या आता है किड्स? 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय। हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में सीखेंगे 1 to 15 काउंटिंग। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। पर्पल कलर, ये है पर्पल कलर। ऑरेंज कलर, ये है ऑरेंज कलर। ब्लू कलर, ये है ब्लू कलर। स्काई ब्लू कलर, ये है स्काई ब्लू कलर। ब्लैक कलर, ये है ब्लैक कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर। येलो कलर, ये है येलो कलर। 1, ये है 1। 2, ये है नंबर 2। 3, ये है 3। 4, ये है नंबर 4। 5, ये है 5। 6, ये है नंबर 6। 7, ये है 7। 8, ये है नंबर 8। 9, ये है 9। 10, ये है नंबर 10। 11, ये है 11। 12, ये है नंबर 12। 13, ये है 13। 14, ये है नंबर 14। 15, ये है 15। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Thank you for watching. Bye. Red color, blue color, black color, sky blue color, green color, yellow color. A for aeroplane. B for banana. C for cat. D for dog. E for elephant. F for fish. G for giraffe. H for hen. I for ice cream. J for jug. K for kite. L for lion. M for mango. N for nest. O for orange. P for papaya. Q for queen. R for rabbit. S for sun.
T for tomato. U for umbrella. V for van. W for watch. X for Xmas tree. Y for yak. Z for zebra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Thanks for watching. Bye. Hello kids. Yellow color. Red color. Blue color. Black color. Green color. A for apple. B for ball. C for cat. D for dog. E for elephant. F for fish. G for giraffe. H for hen. I for ice cream. J for joker. K for kite. L for lion. M for mango. N for nest. O for orange. P for parrot. Q for queen. R for rabbit. S for sun. T for tomato. U for umbrella. V for van. W for watch. X for Xmas tree. Y for yak. Z for zebra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Subscribe. Thanks for watching. Bye. हेलो किड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं A to Z अल्फ़ाबेट्स। A for apple, B for ball, C for cat। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये हैं हमारे कलर्स। रेड कलर, ये है रेड कलर।
ब्लू कलर, ये है ब्लू कलर। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। येलो कलर, ये है येलो कलर। ब्लैक कलर, ये है ब्लैक कलर। A for apple। B for ball। C for cat। D for dog। E for elephant। F for fish। G for giraffe। H for horse। I for ice cream। J for joker। K for kite। L for lion। M for mango। N for nest। O for orange। P for parrot। Q for queen। R for rabbit। S for sun। T for tomato। U for umbrella। V for van। W for watch। X for Xmas tree। Y for yak। Z for zebra। A में हम कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? रेड कलर। B रेड कलर। C में हम कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ग्रीन कलर। C D for dog, ग्रीन कलर। E में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? येलो कलर। F for frog, येलो कलर। G में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ब्लैक कलर। H for horse, ब्लैक कलर।
आई में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ब्लू कलर। जे फॉर जग, ब्लू कलर। के, रेड कलर, के फॉर काइट। एल फॉर लॉयन। एम में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? येलो कलर। एन, येलो कलर। ओ में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? रेड कलर। पी फॉर पपाया, रेड कलर। क्यू में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ग्रीन कलर। आर फॉर रैबिट, ग्रीन कलर। एस में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ब्लू कलर। टी, ब्लू कलर। यू में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ब्लैक कलर। वी, ब्लैक कलर। डब्लू में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? रेड कलर। एक्स, रेड कलर। वाई में कौन सा कलर कर रहे हैं किड्स? ग्रीन कलर। जेड फॉर ज़ेब्रा। A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Thank you for watching. Bye. हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं 2D शेप्स। किड्स, ये हैं हमारे 2D शेप्स। चलिए सबसे पहले कलर्स के नेम जान लेते हैं। ब्लू कलर, कौन सा कलर है किड्स? ये है ब्लू कलर। येलो कलर, कौन सा कलर है किड्स? ये है येलो कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर। स्काई ब्लू कलर, ये है स्काई ब्लू कलर। पिंक कलर, ये है पिंक कलर। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। ये है ब्लैक कलर, कौन सा कलर है किड्स? ये है ब्लैक कलर। हेक्सागन, सर्कल, पेंटागन, ट्रायंगल, हार्ट, स्टार,
pink color, hexagon. Green color, circle. Blue color, pentagon. Sky blue color, triangle. Red color, heart. Yellow color, star. Hexagon, circle, pentagon, triangle, heart, star. किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय। हेलो किड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, C फॉर कैट। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। स्काई ब्लू कलर, रेड कलर, ब्लैक कलर, ऑरेंज कलर, लाइट ग्रीन कलर, येलो कलर, ब्लू कलर, यह है ग्रीन कलर। A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for giraffe, H for hen, I for ice cream, J for jug, K for kite, L for lion, M for mango, N for nest, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for sun, T for tomato, U for umbrella, V for van, W for watch, X for Xmas tree, Y for yak, Z for zebra, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J,
के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।